नमस्ते। मदर अर्थ ऑन वैकेशन चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सर्दियों की। सर्दियों का मौसम आते ही तो सर्दी, खांसी, बुखार, गला खराब, बदन दर्द की इन सभी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इन सभी समस्याओं से निजात दिलाने के लिए आज हम बनाएंगे आयुर्वेदिक काढ़ा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हम इस्तेमाल करेंगे तुलसी। तुलसी सर्दी जुकाम में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। अंग्रेजी दवा जो पैरासीटामोल काम करती है, वही काम तुलसी का रस करती है। तुलसी को अच्छी तरह से कूटकर उसका रस निकाल लीजिए। अदरक में आयरन, कैल्शियम, आयोडीन, विटामिन सहित कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। अदरक एंटीवायरल भी है, ये पाचन को सही बनाए रखती है। अब हम बात करेंगे लौंग की। लौंग में रोग प्रतिरोधक तत्व मौजूद होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। काली मिर्च। काली मिर्च में बीटा कैरोटीन जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जिससे आपके समग्र स्वास्थ्य में सुधार आता है। अब हम बात करेंगे अजवाइन की। अजवाइन हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। हल्दी। हल्दी गले की कोई भी परेशानी हो, खांसी, सर्दी, टॉन्सिल, गले के सभी प्रकार की परेशानी का इलाज है हल्दी। गुड़। गुड़ का इस्तेमाल कफ को शांत करने के लिए सबसे अच्छी चीज़ है। शरीर में जब भी कफ बनता है तो एक चीज़ की कमी हो जाती है, वो है फास्फोरस। गुड़ में सबसे ज़्यादा फास्फोरस होता है। इन सभी को अच्छी तरह से कूटकर मिलाकर काढ़ा बना लेंगे। और इस काढ़े को सुबह और शाम एक एक चम्मच लेंगे। और हाँ, ध्यान रहे काढ़ा लेने के बाद 1 घंटे तक पानी नहीं पीना है। इस प्रकार से इसका आप सेवन करेंगे तो किसी भी प्रकार की सर्दी, खांसी, बदन दर्द से आपको आराम मिलेगा। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।